إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ محمد کی ایک آیت آپ کے روبرو میں نے پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ایمان والوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس میں ایک تو زندگی کے ہر قول و فعل اور ہر قول و عمل میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم ہے, اور وہیں دوسری اہم بات یہ بتائی گئی کہ زندگی میں ہمیشہ یہ ڈرتے بھی رہو کہ تم جو عمل صالح کرتے ہو کہیں تمہاری یہ نیکیاں تمہارے یہ اعمال برباد نہ ہو جائیں. حضرات, جن اسباب سے اعمال برباد ہوتے ہیں, جن اسباب سے نیکیاں برباد ہوتی ہیں, ان میں سے ایک بہت بڑا سبب ہے ریاکاری, دکھاوا, شہرت طلبی, ریا و نمود. کہ انسان دین کا کام کر رہا ہے اور مقصد ہے کہ لوگ اس کی تعریف کریں, نماز پڑھ رہا ہے مقصد یہ ہے کہ لوگ اسے نمازی کہیں, صدقہ و خیرات کر رہا ہے مقصد یہ کہ لوگ اس کی جود و سخا کی تعریف کریں, قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہے مقصد یہ ہے کہ اس کے حسن صوت اس کے انداز قرات کے چرچے ہوں. دین کے حوالے سے کوئی بھی کام وہ کرے اللہ کا کی خوشنودی اور اللہ کی رضا کے بجائے لوگوں کی تعریف کو وہ اپنا مقصد بنائے, یہ ریاکاری اعمال کو برباد کرنے والا سب سے بڑا سبب ہے. کتاب و سنت میں ہمیں جو حکم دیا گیا ہے وہ یہ کہ دین کے حوالے سے جو بھی ہم کام کریں وہ خالصتاً لوجہ اللہ کریں, اللہ کی رضا کے خاطر کریں, اللہ کی خوشنودی پانے کے لیے کریں. ہم جو نماز پڑھتے ہیں, ہم جو روزے رکھتے ہیں, ہم جو حج کرتے ہیں, ہم جو عمرے کرتے ہیں, ہم جو ذکر کرتے ہیں, ہم جو تلاوت کرتے ہیں, ہم جو دین پہ قائم رہتے ہیں, ہم جو مظلوم و مجبوروں کی مدد کرتے ہیں, ہم خیر کے جو بھی کام کرتے ہیں مقصد ایک ہی ہونا چاہیے, اللہ راضی ہو جائے, اللہ خوش ہو جائے, اس کی بنائی ہوئی جنت کے ہم اس کے فضل و کرم سے حقدار بن جائے. یہی ایک نیت ہونی چاہیے, یہی ایک مقصد ہونا چاہیے, اور وہی عمل اللہ کے پاس قابل قبول ہوتا ہے جس میں یہ روح پائی جاتی ہو. اللہ نے کہا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا, جو اپنے رب کی
की मुलाकात की उम्मीद रखता हो उसे चाहिए कि वो अमल सालेह करे और अपने रब की इबादत में किसी को शरीक ना करे, यानी कोई भी अमल अल्लाह के पास तभी काबिल कबूल होगा जब वो इखलास पर मबनी हो और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक हो। हजरात, आमाल को बर्बाद करने वाला ये अहम तरीन सबब है कि अल्लाह की खुशनुदी और उसकी रजा को मकसद बनाने के बजाय इंसान दीनी काम करते हुए दुनिया को मकसद बनाए। देखिए, शैतान बड़ा नफ्ज शनास होता है, शैतान बड़ा माहिर नफ्सियात होता है। मेरी अपनी कमजोरी को मुझसे ज्यादा मेरा शैतान बेहतर समझता है, आपकी अपनी कमजोरी को आपसे ज्यादा आपका शैतान बेहतर समझता है। शैतान की पहली कोशिश ये होती है कि वो इंसान को अमल से ही रोके, ये शख्स मस्जिद ही को ना जाए, ये शख्स एक पैसा भी अल्लाह के रास्ते में खर्च ना करे, ये शख्स कुरान ही ना पढ़े। पहली कोशिश होती है शैतान की कि इंसान को अमल ही करने ना दे, अमल से ही रोके। लेकिन इस कोशिश में जब वो नाकाम होता है, हम शैतान को हरा देते हैं, हमारे कदम मस्जिद के तरफ उठने लगते हैं, हम मस्जिद चले जाते हैं, नमाज पढ़ने लगते हैं, हम अपने नफ्स को कुचल के अल्लाह के रास्ते में सदका खैरात करने लगते हैं, तो शैतान का दूसरा हमला होता है, चलो मैंने इसको अमल से रोकने की कोशिश की, उसमें तो मैं कामयाब ना हो सका, अब ये अमल करने लगा है, दूसरा हमला करता है, इस अमल करने वाले की नीयत में खोट डाल दें, इस अमल करने वाले के इरादे और मकसद में फसाद डाल दें, खलल डाल दें। और इस दूसरे हमले में शैतान को बड़ी कामयाबी मिलती है। हम नमाज पढ़ रहे होते हैं, दिखावे और रियाकारी का जज्बा पैदा हो जाता है, हम सदका कर रहे होते हैं, रियाकारी का जज्बा पैदा हो जाता है, इस तरह शैतान हमारी नीयतों में फसाद और खलल डालकर हमारे आमाले सालिहा को गुनाहों में बदलने में कामयाब हो जाता है। इसीलिए सुफियान अस्सौरी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, मा आलजतु शैअन अशद्द अलैया मिन नियती फइन्नहा तनक़लिबु अलैया। वो फरमाया करते थे कि मेरी जिंदगी का मुश्किल से मुश्किल तरीन काम अगर कोई मुझे लगा तो वो नियत की सुधार, नियत की इसलाह, नियत का मुहासबा, कि बार बार ये नियत बदल जाया करती है। हजरात, रियाकार इंसान ये शोहरत का भूखा होता है, ये तारीफों का भूखा होता है, उसे शोहरत की भूख होती है, उसे तारीफ की भूख होती है। वो नमाज पढ़ता है तो लोगों की तारीफ सुनने के लिए, वो दीनी सरापा शरई सरापा रखता है तो लोगों की तारीफ कमाने के लिए, वो अल्लाह के रास्ते में देता है तो अल्लाह की रजा पाने के लिए नहीं, लोगों की खुशनुदी पाने के लिए, वो शोहरत का भूखा होता है। और ये शोहरत की भूख इस हद को जा पहुंचती है कि जो खूबियां उसके अंदर नहीं है, दुनिया अगर उन खूबियों को उसकी तरफ मंसूब करके उसकी तारीफ करती है खुश होता है, बखील है, दुनिया कहें कि बड़े फयाज हो तुम खुश हो जाता है, बेनमाजी है, दुनिया कहें कि बड़े दीनदार हो तुम खुश हो जाता है, बेदीन है, दुनिया कहें कि बड़े दीनदार हो तुम खुश हो जाता है। तो रियाकार इंसान की पहचान बन जाती है कि वो जो अमल करता है उस पे तो लोगों की तारीफ चाहता ही है, जो खूबियां उसके अंदर नहीं हैं वो चाहता है कि लोग उन खूबियों को उसकी तरफ मंसूब करें। कुरान ने इस किरदार का तज़किरा चौथे पारे सूरह आले इमरान में किया, वयुहिब्बून अन युहमदू बिमा लम यफालू। कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि उनकी तारीफ ऐसी खूबियों पर हो जो खूबियां उनके अंदर हैं नहीं, कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि उनकी तारीफ ऐसे कारनामों पर हो जो कारनामे उन्होंने अंजाम नहीं दिए। ये रियाकार इंसान की बदबख्ती है, ये रियाकार इंसान की शकावत है कि उसकी सुबह शोहरत की भूख में, उसकी शाम जो है शोहरत की भूख में। हजरात, याद रहे, रियाकारी ये मिन सिफात निफाक, ये निफाक की सिफात में से है।
सब मुआशरे का सबसे बड़ा रियाकार मुनाफिक होता है। मुनाफिक है जो रियाकारी के लिए नमाजें पढ़ता है, रियाकारी के लिए सदका करता है, रियाकारी के लिए दीनदारी का मुजाहरा करता है। ये मुनाफिकीन की सिफात में से है। अल्लाह ने कहा इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا। منافقين ये अल्लाह को धोखा देना चाहते हैं। وهو خادعهم हालांकि अल्लाह ने उनके धोखे का बदला खूब देने वाला है। وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى नमाज के लिए खड़े होते हैं तो बड़ी सुस्ती से खड़े होते हैं, और वो भी मस्जिद आते क्यों हैं? يراؤون الناس वो लोगों को दिखाना चाहते हैं, अपने ईमान का झूठा सबूत देना चाहते हैं। देखो हम भी मुसलमान हैं, हम भी मोमिन हैं, दिल में तो कुफ्र है, दिल तो काफिरों के साथ है, जाहिर में कुछ फायदों के लिए उन्हें अपने आप को मुसलमान बताना है, मोमिन मनवाना है, इसलिए जहां लोग होते हैं वहां उनकी नमाजें होती हैं, जहां लोग होते हैं वहां उनका दीन दिखता है, जहां लोग होते हैं वहां अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत का इजहार करते हैं, और तन्हाइयों में जाते हैं तो तन्हाइयों में ये सारी चीजें रुखसत हो जाती हैं। इसीलिए अल्लाह ने कहा युराउन अन्नास, ये नमाजें पढ़ते हैं तो दिखावे की पढ़ते हैं, रियाकारी की पढ़ते हैं। वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, इनकी नमाजों में अल्लाह का जिक्र बहुत कम होता है, इसलिए कि वो हाजिर होते हैं दुनियावी गर्ज़ो गायत की खातिर। तो मुनाफिक सबसे बड़ा रियाकार होता है, और रियाकारी ये अलामात निफाक में से, मुनाफिकीन की सिफात में से। इंसान को मुजाहदा करना चाहिए। देखो एक चीज मैं बताऊं, किसी का कोई शख्स रियाकारी से पाक नहीं है, कोई शख्स एक रसूल के सिवा जो मासूम होते हैं, इन ख्यालात से कोई पाक नहीं है। इस तरह के ख्यालात हर इंसान के दिल में पैदा होते हैं। जब भी हम कोई भी नेक काम करते हैं ऐसे वसवसे शैतान जरूर डालता है, बस क्या करना है मुझे और आपको। जैसे ही ये ख्यालात आते हैं, नमाज में है रियाकारी का ख्याल आया, फौरन औदु बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, कोई भी नेक काम कर रहे हैं, सदका कर रहे हैं, रियाकारी का ख्याल आ गया, फौरन अस्तगफिरुल्लाह। ये मुजाहदा है, ये नफ्स से लड़ना है कि नफ्स में इस तरह के आने वाले ख्यालात को आप कुचला करें, दबाया करें, और जबान के जिक्र से आप अपनी नीयत की और अपने दिल की इस्लाह करें। तो इंसान अगर इस तरह से मुजाहदा करेगा तो इंसानी नफ्स काबू में आएगा। ताहम नफ्स को काबू में करना बड़ा मुश्किल काम है, जो बड़ा वक्त तलब भी है। मोहम्मद बिन मुनकदिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं جاهدت نفسي 40 سنه حتى استقامت, कहा कि मुझे मेरे नफ्स को सीधा करने के लिए, मेरे नफ्स की तरबियत करने में 40 साल लगे। 40 साल की कोशिश के बाद मुझे लगा कि हाँ मेरा नफ्स मेरे काबू में आया है, और अब मेरे नफ्स की तरबियत हो चुकी है, और अब मेरा नफ्स मेरे कंट्रोल में है, और मोमिनाना नूर और मोमिनाना फिरासत से मामूर हो चुका है। लेकिन इस नतीजे तक पहुँचने में 40 साल लगे। हजरत अहादीस में प्यारे नबी ने रियाकारी के इस फितने से जा बजा हमें आगाह किया है, मुतनब्बे किया है। महमूद बिन लबीद रजी अल्लाह अन्हु की हदीस है, प्यारे नबी फरमाते हैं इन अखवफ मा अखाफ अलैकुम अश्शिर्कुल असगर, लोगों सबसे ज्यादा तुम्हारे सिलसिले में मुझे जिस गुनाह का खौफ है वो छोटा शिर्क है। सहाबा ने कहा कि अल्लाह के नबी वमा हुआ या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी ये छोटा शिर्क क्या है? قال الرिया, कहा कि छोटा शिर्क यानी रियाकारी। देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के सिलसिले में सबसे ज्यादा जिस गुनाह का डर और अंदेशा था वो रियाकारी है। क्यों जानते हैं? ये दीनदारों की आफत है, ये दीन जो बेदीन है तो बेदीन है, जो बेनमाजी है तो बेनमाजी है, वो क्या रियाकारी करेगा? उसके पास क्या है रियाकारी करने के लिए? न नमाज है, न शरई सरापा है, न जिक्र है, न तिलावत है, न दीन है। बेदीन के पास तो रियाकारी करने के लिए कुछ नहीं। इसलिए याद रखो, रियाकारी ये किसकी आफत है? ये हम लोगों की आफत है जो दीन पे चलने के दावेदार हैं।
ये दीनदारों की मुसीबत है, ये दीनदारों का मर्ज है। हर दीनदार को इस मर्ज से चौकन्ना रहना चाहिए, मुतनब्बे रहना चाहिए, क्योंकि ये इतनी बड़ी बला है। इसकी वजह से, रियाकारी की वजह से हमारी नमाज गुनाह बन जाती है, रियाकारी की वजह से हमारा सदका गुनाह बन जाता है, रियाकारी की वजह से हमारा हज गुनाह बन जाता है, रियाकारी की वजह से हमारी दीनदारी गुनाह बन जाती है। ये कितनी बड़ी बला और कितनी बड़ी आफत होगी। इसलिए इब्ने माजा की एक हदीस में देखिए, अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु रावी है कि प्यारे नबी ने एक मर्तबे फरमाया, लोगों क्या मैं तुम्हें एक ऐसा फितना ना बताऊं जिस फितने के सिलसिले में मैं तुम पर मसीह दज्जाल के फितने से ज्यादा खौफ खाता हूं। एक ऐसी चीज ना बताऊं कि जिस चीज को लेकर मुझे तुम्हारे सिलसिले में मसीह दज्जाल के फितने से ज्यादा मुझे डर है। सहाबा ने कहा, जरूर बताइए अल्लाह के नबी। आपने कहा, वो रियाकारी है कि आदमी नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है और जब देखता है कि लोग मुझे देख रहे हैं तो बड़ी लंबी चौड़ी खुशू खुशू वाली नमाज पढ़ता है, इसलिए कि लोग उसे देख रहे हैं। इसको आपने मसीहु दज्जाल के फितने से बड़ा फितना करार दिया। इसलिए कि मसीहु दज्जाल किसके लिए फितना बनता है? जब वो जाहिर होगा उस दौर में जो लोग होंगे उनके लिए फितना बनेगा। और रही रियाकारी, ये हर मुसलमान के लिए, हर दीनदार के लिए, हर दौर और हर जमाने में उसके दीन व अकीदा के लिए फितना बनती है। इसलिए याद रखिए, चौकन्ना रहने की ज़रूरत है, होशियार रहने की ज़रूरत है, क्योंकि इस रियाकारी का अंजाम बहुत बुरा होता है। एक सही हदीस में प्यारे नबी फरमाते हैं, मन सम्मा सम्मा अल्लाहु बे व मन युराई युराई अल्लाहु बे। जो शख्स रियाकारी और शोहरत तलबी के जज्बे से दीन पर अमल करे, अल्लाह भी उसकी रुसवाई को कल रोजे कियामत आम करेगा। वो दुनिया में मशहूर होना चाह रहा था, दुनिया में मशहूर होने के लिए उसने दीन को यूज किया, दुनिया में मशहूर होने के लिए उसने दीन को इस्तेमाल किया, दुनिया में मशहूर होने के लिए उसने नमाजों को इस्तेमाल किया। अल्लाह कल रोजे कियामत उसकी रुसवाई को अपनी मखलूक के सामने उसी कदर आम करेगा। मन सम्मा सम्मा अल्लाह बि व मन युराई युराई अल्लाह बि। वो मशहूर हदीस तो हजरात आपने बारहा सुनी है, जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जहन्नम किन लोगों से भड़काई जाएगी, वो तीन रियाकार होंगे। अल्लाह अकबर। हाँ, जहन्नम इन लोगों से भड़काई जाएगी। पहला शख्स आलिम व कारे, वो आलिम वो कारे वो हाफिज, जिसके पास इखलास ना था, दीन की खिदमत तो उसने की, नमाजें तो उसने पढ़ाई, किरात तो बड़ी शानदार उसने पढ़ी, खुतबे उसने बड़े शानदार दिए, किताबें बड़ी शानदार उसने लिखी, इखलास ना था, रियाकारी थी, मशहूर होने का जज्बा था, लोगों में शाइन होना चाह रहा था। फ़ऊती अभी लाया जाएगा, फ़अर्रफ़हु नियामहु, अल्लाह अपनी नेमतों की पहचान करवाएगा। मैंने तुझे अच्छी आवाज़ दी थी कि नहीं, मैंने तुझे हाफिज़ा दिया था कि नहीं, मैंने तुझे काबिलियतें दी थी कि नहीं। फ़अर्रफ़हा, इन नेमतों का इकरार करेगा, पूछेगा अल्लाह इन नेमतों को पाकर तूने क्या किया। वो कहेगा क़रअतु फ़ीकल क़ुरआन, अल्लाह तेरी खातिर मैंने कुरान पढ़ा, तेरे बंदों को पढ़ाया। अल्लाह कहेगा कज़बत वलकिन्नक क़रअत लियुक़ाल क़ारे, झूठ कह रहा है कि तूने मेरी खातिर पढ़ा, पढ़ा जरूर लेकिन इसलिए पढ़ा करता था दुनिया तुझे कारी के लकब से याद करे, दुनिया तेरी आवाज की तारीफ करे, तूने इसलिए पढ़ी, जो तारीफ तू चाह रहा था दुनिया में मिल गई, हमारे पास तेरे लिए कुछ नहीं। फसुहिबा बिही आला वजही हत्ता उल्किया फिन्नार, चेहरे के बल घसीटा जाएगा, आग में डाल दिया जाएगा। दूसरे साहब ये कौन है? ये बड़े फयाज हैं, ये बड़े सखी हैं, जिनकी सखावत के बड़े चर्चे थे, अल्लाह ने अनवाओ अकसाम के माल से नवाजा था, लाया जाएगा। फ़अर्रफ़हु नियामहु, अल्लाह अपनी नेमतों की पहचान करवाएगा। मैंने तुझे तिजारत दी थी, कारोबार दिया था, दौलत दी थी, क्या किया? वो कहेगा अल्लाह
तेरे तू जिन जिन रास्तों में खर्च करने का हुक्म तूने दिया था, हर उस रास्ते में मैंने दौलत खर्च की है दुनिया में। अल्लाह कहेगा कज़बत, झूठा है तू, सच है कि तूने खर्च किया, लेकिन खर्च करने का मकसद ये नहीं था कि मैं राजी हो जाऊं, खर्च करने का मकसद ये था कि दुनिया तेरी तारीफ करे, कहे कितना बड़ा फैयाज इंसान है। जो तारीफ तू चाह रहा था वह दुनिया में कर दी गई, तेरे अमाल का बदना तारीफ की शक्ल में दुनिया में मिल गया, हमारे पास तेरे लिए कुछ नहीं। और तीसरा शख्स मुजाहिद, बहादुर इंसान, अल्लाह के रास्ते में शहादत पाया हुआ इंसान, उसके साथ भी यही होगा। उसने दिखावे और बहादुरी और अपनी शख्सियत के इजहार के लिए लड़ा था, अल्लाह कहेगा लड़ा सही, जान कुर्बान कही, जान तूने कुर्बान की जरूर, लेकिन मकसद ये था कि दुनिया तेरी बहादुरी की तारीफ करे। आज हमारे पास तेरे लिए कुछ नहीं, तुम्हारे आमाल का बदला तारीफ की शक्ल में दुनिया में मिल गया। तीनों को जहन्नम में डाल दिया जाएगा। हजरात, ये लोग शायद सरे से अमल ही ना करते तो मुसीबत उतनी बड़ी ना होती, ये लोग सरे से वो अमल ही ना करते तो शायद मुसीबत उतनी बड़ी ना होती, वो हाफिज हाफिज ना हुआ होता तो शायद मुसीबत उसके हक में उतनी बड़ी ना होती जितनी के रियाकारी के सबब हो गई। और वो फैयाज और मालदार इंसान अगर खर्च ही ना करता तो शायद मुसीबत उतनी बड़ी ना होती जितनी के रियाकारी की वजह से हो गई। और ये शहीद इंसान अगर शहीद ही ना हुआ होता तो शायद मुसीबत उतनी बड़ी ना होती जितनी रियाकारी की वजह से हो गई। इसलिए बहुत डरने की जरूरत है, बहुत बचने की जरूरत है। जरा आप हजरत असलाफ इकराम रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन की जिंदगियों को पढ़िए, असलाफ अपने आप की तरबियत कैसे करते थे, रियाकारी से खुद को कैसे बचाते थे, रियाकारी से कैसे वो डरा करते थे। अली बिन हुसैन कौन है, ये अहले बैत में से हैं जिन्हें जैनुल आबिदीन कहा जाता है। अली बिन हुसैन रहमतुल्लाह अलैह अपनी जिंदगी में 40 गरीब घरानों को माहाना राशन पहुंचाया करते थे, 40 गरीब घरानों को बाकायदा माहाना राशन पहुंचाया करते थे, और इस राजदारी के साथ और खुफिया तरीके से पहुंचाते थे कि खुद उस लेने वाले गरीब को भी पता नहीं कि ये कौन ला के रख के जाता है। रात के अंधेरों में मूटा ढोते थे, गरीब के दरवाजे के पास रख के आ जाते थे, सुबह गरीब का दरवाजा खुलता तो देखा रहता राशन का मूटा। उस गरीब को भी पता नहीं चला 40 घरानों को राशन मिल रहा है, किसी को खबर नहीं कि कौन लाके दे। और दुनिया को कब पता चला जानते हैं, ये सब करने वाले अली बिन हुसैन थे। जब उनकी वफात हो गई, उनका इंतकाल हो गया और इन 40 घरों को राशन आना बंद हुआ, तो तब दुनिया ने जाना कि ये काम अली बिन हुसैन कर रहे थे। कैसे थे हमारे असलाफ? हाँ, हज़रत हुसैन बिन अब्दुर्रहमान और सईद बिन जुबैर दोनों आपस में, सईद बिन जुबैर मशहूर ताबईं हैं, दोनों आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। सईद बिन जुबैर ने लोगों से सब और भी लोग थे सवाल किया कि लोगों कल रात जो सितारा टूट के गिरा तुम में से किसी ने देखा, कल रात जो सितारा टूट गिरा तुम में से किसी ने देखा क्या? हुसैन बिन अब्दुर्रहमान ने कहा मैंने देखा सितारा जो रात टूटा था। और जानते हैं फिर फौरन हुसैन बिन अब्दुर्रहमान ने क्या, मजलिस थी कई लोग थे, हुसैन बिन अब्दुर्रहमान के जहन में फौरन ये ख्याल आया कि सईद बिन जुबैर ने कहा रात का सितारा किसने देखा जो टूट कर गिरा, मैंने कहा कि मैं, लोग सुनने वाले समझेंगे मैं रात जाग रहा था तो समझेंगे कि शायद मैं तहज्जुद पढ़ रहा था, इसलिए फौरन कहा कि लोगों सुनो मैं तहज्जुद नहीं पढ़ रहा था, मुझे बिच्छू ने डंक मार दिया था, उस तकलीफ की वजह से नींद नहीं आई थी, इस वजह से जाग रहा था मैं। अल्लाहु अकबर, क्यों? जो काम मैंने नहीं किया कहीं लोग उस पर मेरी तारीफ ना करें। देखो हुसैन जाग रहे थे, लगता है तहज्जुद पढ़ रहे थे, दिल में एक ख्याल आया कहीं लोग ऐसा ना सोच ले, फौरन नफी कर दी कि मेरे जागने का ये मतलब मत समझो कि मैं तहज्जुद पढ़ रहा था, बिच्छू ने डंक मार दिया था और नींद नहीं आ रही थी इसलिए जाग रहा था। इसीलिए एक सलफ की नसीहत है, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने सियर व आलामिन नुबला के अंदर जो है ये नसीहत नकल की है सलफ़ सालिहीन रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन की,
हर इंसान को इस बात की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए कि उसके नामे आमाल में कल जब हश्र की अदालत में उसका नामे आमाल खुले तो कुछ ऐसी नेकियां ज़रूर उसमें रहें जिन नेकियों का इल्म सिवाय रब्बुल आलमीन के किसी को ना हो। इस जिंदगी में जब तक सांसों का सफर बाकी है याद रहिए कुछ ऐसे अमल कर जाओ, कुछ ऐसी नेकियां कर जाओ जिन नेकियों की खबर न आपके वालिदैन को हो, न आपके बीवी बच्चों को हो, न आपके दोस्तों अहबाब को हो। ऐसी कुछ नेकियां इस जिंदगी में कर जाओ जिन नेकियों की खबर आपके रब के सिवा किसी को न हो। याद रहे ऐसी नेकियां कल जब हश्र की अदालत में आमाल तोले जाएंगे तो उस तराजू में मीजान में इन नेकियों का वजन ही कुछ और हो। इखलास की रूह जिस अमल में होती है वो अमल बड़ा वज़नी होता है। अल्लाह को हमसे हुस्न अमल मतलूब है, कसरत अमल नहीं। थोड़ा अमल करो इखलास के साथ करो, ढेर सारा अमल रियाकारी के साथ करने के बजाय। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि वही है जिसने मौत और हयात को पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन कितना अच्छा अमल करता है। जहां तक हो सके अपनी नेकियों को छुपाने की कोशिश करो, अपनी नेकियों का खामखा इजहार यह अच्छी बात नहीं। अलबत्ता कुरान मजीद से ये रहनुमाई भी जरूर मिलती है मोहतरम भाइयों कि आदमी अपनी नीयत का मुहासबा करते हुए साले नीयत के साथ कभी कभार कुछ आमाल दिखाकर भी करना चाहिए। कभी कभार कुछ आमाल और कुछ नेकियां लोगों को दिखाकर भी करना चाहिए। कैसे, क्यों? एक नेकी है जो मुआशरे में नापैद है, एक अमल है जो मुआशरे से खत्म होता जा रहा है। आपको फिक्र है उस नेकी को आम करने की, आपको फिक्र है उस नेकी को फैलाने की। इस नीयत से आप वो अमल लोगों के सामने करते हैं तो यकीन कीजिए कि यहां छुपाकर करने के मुकाबले दिखाकर करना अफजल। मिसाल के तौर पर प्यारे नबी की तालीम है कि जो शख्स फजर की नमाज जमात के साथ पढ़े, फिर तुलुए आफ्ताब तक जिक्र वगैरह करता हुआ बैठे और फिर इशराक की दो रकात नमाज पढ़ के घर लौटे, हज या उम्रे का सवाब बताया गया है इस अमल पर। अब कोई गांव ऐसा है, कोई बस्ती ऐसी है, कोई मस्जिद ऐसी है जहां कोई अमल करने वाला नहीं। आप चाहते हैं कि यह अमल, इस अमल और इस नेकी का रिवाज हो, इसलिए आप लोगों के सामने आमदन ये नेकी करते हैं। जज्बा हम क्या कह रहा है, नीयत और इरादा क्या है, ये नेकी फैले, ये नेकी आम हो, ये बहुत अच्छी बात है। इसलिए आप देखेंगे कि कुरानी मजीद इन्फाक यानी खर्च के सिलसिले में जब गुफ्तगू करता है तो जहां वो छुपाकर खर्च करने वालों की तारीफ करता है वहीं दिखाकर खर्च करने वालों को भी तारीफ करता है। जहां वो रात के अंधेरों में खर्च करने वालों की तारीफ करता है वहीं दिन के उजालों में देने वालों की भी तारीफ करता है। इन्फाक फी सबीलिल्लाह एक ऐसा अमल है, एक ऐसी नेकी है कि पुरानी मजीद में बार बार इस अमल को छुपाकर और दिखाकर दोनों तरह करने वालों की तारीफ की गई है। الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم, जो लोग अपना माल खर्च करते हैं, अपनी दौलत खर्च करते हैं, छुपाकर भी दिखाकर भी, रात के अंधेरों में भी, दिन के उजालों में भी, فلهم أجرهم عند ربهم, इसलिए कि ये जो खर्च है ना ये इसमें आप जब नमूना बनते हैं तो गरीब का फायदा हो जाता है। मस्जिद में ऐलान हुआ मिसाल के तौर पर, सब लोग 5,500 दे रहे थे, आपने कहा मेरी जानिब से 5,000 रुपये। जैसे ही आपने 5,000 कहा अब उसके बाद 5,500 का सिलसिला रुक जाता है, 100 देने वाला भी उसके बाद 500 कहेगा, इसलिए कि आपने 5,000 का ऐलान कर दिया है कि मेरी जानिब से 50,000। तो नेकी में आइडियल बनने के लिए, एक दूसरे गरीब का भला करने के लिए आप अपनी नेकियों का इजहार करते हैं तो ये सिफत मतलूब है। और एक बात ये भी इस सिलसिले में कि आपने अमल किया है अल्लाह के लिए, आपने लोगों की तारीफ नहीं चाही, आपने रियाकारी के जज्बे से अमल नहीं किया है, आपने अमल किया अल्लाह के लिए लेकिन लोगों को मालूम हो गया, लोग आपकी तारीफ कर रहे हैं, आपके पीछे भी तारीफ कर रहे हैं, सामने भी तारीफ कर रहे हैं,
तो क्या ये तारीफ नुकसान पहुंचाएगी? ये तारीफ नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बल्कि उल्टा इस तारीफ को प्यारे नबी ने बशारत करार दिया है। एक सहाबी ने प्यारे नबी से सवाल किया, कहा कि अल्लाह के नबी, मैं अमल करता हूं अल्लाह के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी पाने के लिए मैं अमल करता हूं, और उस अमल पे लोग मेरी तारीफ करने लगते हैं, क्या ये तारीफ मुझे नुकसान पहुंचाएगी? आपने फरमाया, तिल्का आजिलु बुश्रल मुमिन। अरे ये तारीफ तो बहुत बड़ी बशारत है जो अल्लाह अपनी मखलूक की जबानी तुम्हें सुना रहा है। जबाने खल्क को नक्कारे खुदा समझो, जबाने खल्क को नक्कारे खुदा समझो। ताहम ये बात भी याद रहे, सलफ से चीज साबित है कि अगर किसी आपकी खूबी पर जो आपने इखलास के साथ काम किया है, इखलास के साथ आपके किए हुए अमल पर आपके मुंह पे अगर कोई तारीफ कर देता है, तो सलफ से ये साबित है, फौरन ये दुआ पढ़ लेना चाहिए, अल्लाहुम्मा जअलनी खैरम मिम्मा यज़ुन्नून वग़फिरली मा ला यालमून वला तुआखिज़नी बिमा यकूलून। जिसका मतलब ये है कि ऐ अल्लाह, ये लोग मेरी तारीफ जो कर रहे हैं, इन्होंने मेरे बारे में जैसा गुमान रखा है, मुझे इनके गुमान से बेहतर बना दे। वग़फिरली मा ला यालमून, और ऐ अल्लाह, मेरी जिंदगी के कुछ पोशीदा गुनाह ऐसे हैं जो इनके इल्म में नहीं है, इल्म में होते तो शायद ये तारीफ ना करते, मेरे उन गुनाहों को भी माफ कर दे। वला तुआखिज़नी बिमा यकूलून, और ऐ अल्लाह, इनकी तारीफ को कल रोज़े क़ियामत मेरी गिरफ्त, मेरे पकड़ और मेरे मुआखजे का सबब ना बना। तो सलफ से यह साबित है कि अगर आपकी किसी खूबी पर जो आपने अल्लाह के लिए किया है अमल, कोई आपके मुंह पे तारीफ कर देता है, तो रियाकारी के जज्बात को दफा करते हुए फौरन ये दुआ पढ़ लेना चाहिए, इंशाअल्लाह ये तारीफ लोगों की नुकसान नहीं पहुंचाएगी। बहरहाल ये बड़ी ज़रूरत का मौजू है, ये बड़ी ज़रूरी सिफत है। रियाकारी के फितने से हर आन, हर लम्हा और हर सांस हम सबको, आप सबको मुतनब्बे रहना चाहिए। दुआ है रब्बुल इज्जत से कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को भी और आप सभी सुनने वालों को इखलास नीयत की तौफीक अदा फरमाएं। अल्लाह ताला रियाकारी के फितने से, रियाकारी के जज्बात से, रियाकारी के ख्यालात से, रियाकारी के वसवसों से हमारी और आपकी हिफाजत फरमाए। अल्लाह अपने मुखलिस बंदों में हमारा और आपका शुमार फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। हजरात, ऐलान पर मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म कर रहा हूँ। जैसा कि आप सबके इल्म में बात है कि पिछले दिनों सैलाब के सबब महाराष्ट्र में और खुसूसन कोंकण के इलाके में जो तबाही मची है, वो सब आपने मीडिया में, सोशल मीडिया पर तस्वीरें आई, वीडियोस आया, आपने देखा, बड़ी तबाही मची है। आंखों देखा हाल जिन लोगों ने मुशाहदा किया, उनका कहना है हज़ारों लोग ऐसे हैं जिन पर सिवाय बदन पे जो लिबास है कोई और चीज़ बची नहीं, घर बह गया, दुकान बह गया, दुकान के सामान बह गए, लोग मस्जिदों में पनाह लेने पर मजबूर हैं। कोंकण के आपके ये भाई आपके ताउन के मोहताज हैं। तो तकरीबन आज ये जो जुमा है, तकरीबन मसाजिद में आज के जुमे का चंदा खास किया गया है कोंकण के इन मजलूम और मजबूर मुसलमानों के लिए, मुसलमान गैर मुस्लिम सब के लिए। हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आज आप जुमा में जाते हुए ये जो सैलाब से मुतासर आपके भाई बहनें हैं, जो बेघर हो चुके हैं, जो दवाई के लिए परेशान हैं, ग़िज़ा के लिए परेशान हैं, एक छत के लिए परेशान हैं, आप सबसे गुजारिश है दिल खोल कर ताउन करते हुए जाएँ। सूबाई जमीयत अहलेहदीस कर्नाटक व गोवा ने जिम्मेदारी ली है आपके ताउन को मुस्तहिकीन तक पहुंचाने की। अल्लाह तबारक व तआला आप सबके सदकात व खैरात को कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआनिल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिनल आयात व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।